सर्द और खुश्क मौसम में खांसी और गला ख़राब हो तो घर में ये रेमेडी तैयार करके इस्तेमाल करें। फौरी गले की खराश और खुश्की से निजात हासिल होगी। एक टुकड़ा अदरक का लें, अच्छे से क्रश करके इसके 2 चम्मच जूस निकाल लें। छोटे से डीप पैन में डाल लें। इसमें 4 चम्मच शहद मिक्स करें। दोनों को हल्की आंच पर थोड़ी देर के लिए गर्म करें, अच्छे से मिक्स हो जाएगा। थोड़ी सी काली मिर्च डाल लें। 1 कप नीम गर्म पानी में 2 चम्मच हल करके इस्तेमाल करें। गले की खारिश, खुश्की और खांसी से फ़ौरन रिलीफ मिलेगा।